आह, आह, आह। क्या ऐसी आवाज़ें हम करते हैं? अरे बिल्कुल करते हैं, लेकिन ऐसी आवाज़ों को इंग्लिश में क्या कहेंगे? तो वही तो आज हम सीखने वाले हैं। चलिए सीखते हैं बॉडी साउंड्स। चलिए सीखते हैं आवाज़ें जो हम निकालते हैं। ग्रोन, आ आ। जब भी आपको दर्द होता है तो आप दर्द से कहते हैं आ, उसे इंग्लिश में कहते हैं ग्रोन। तो दर्द से कराहने के लिए इंग्लिश में कहते हैं ग्रोन। आप कहेंगे ही इज ग्रोनिंग विथ पेन, मतलब वो दर्द से करा रहा है, ऐसा कर रहा है, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं ग्रोन। बेल्च मतलब डकार लेना, खाने के बाद, एसिडिटी के बाद। गार्लिक मेक्स मी बेल्च, लहसुन से मुझे डकार आती है। गार्लिक मतलब लहसुन। स्नॉर, खराटे लेना, स्नॉर। माई डैड स्नॉर्स लाउडली, मेरे पिताजी जोर से खराटे लेते हैं, हाँ, सोना मुश्किल। हिकअप, हिचकी। डोंट ईट फास्ट अदरवाइज यू विल गेट हिकअप्स, अबे जोर से मत खा वरना तुझे हिचकी आ जाएंगी। हाँ, और लाइक नहीं किया तो भी हिचकी आ जाएंगी। सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। हम तुम में इतने छेद करेंगे कि कंफ्यूज हो जाओगे कि सांस कहां से ले, और हाँ, उसको इंग्लिश में कहते हैं फार्ट।